Hello everyone, welcome to the next video lecture of Microwave Engineering. Myself RuchiSingh, I am working as lecturer at Government Polytechnic उन्नाव. तो आज के वीडियो लेक्चर में हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ऑन द टॉपिक वेव गाइड्स. पिछले लेक्चर में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं यूनिट 1 के MCQ और आज हम लोग डिस्कस करेंगे. टॉपिक है आज का वेव गाइड. तो इस लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे इंट्रोडक्शन टू वेव गाइड्स, रेक्टेंगुलर एंड circular waveguides, modes of waveguides, propagation constant, cutoff wavelength, guide wavelength and impossibility of TEM mode in waveguides. तो पहला क्वेश्चन है the waves in a waveguides. ऑप्शन ए travel along the border walls of the waveguide. B are reflected from the side walls but do not travel along them. Option C travel through the dielectric without touching the walls and option D travel along all the four walls. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए. जो वेव गाइड होती है हमारी, इसके अंदर जो वेव्स ट्रेवल करती हैं वो अलोंग द ब्रॉडर वॉल्स ट्रेवल करती हैं. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 2, वेव गाइड्स कैन कैरी. ऑप्शन ए TE मोड, ऑप्शन बी TM मोड, ऑप्शन सी हाइब्रिड मोड और ऑप्शन डी ऑल मोड्स. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी. जो हमारी वेव गाइड्स होती हैं इसके अंदर TE मोड भी प्रोपोगेट हो सकता है, TM मोड भी प्रोपोगेट हो सकता है और हाइब्रिड मोड भी प्रोपोगेट हो सकता है. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी. ऑल अबव मोड्स आर पॉसिबल इन वेव गाइड. क्वेश्चन नंबर 3, इन हॉलो रेक्टेंगुलर वेव गाइड. ऑप्शन ए द फेज वेलोसिटी इज ग्रेटर देन द ग्रुप वेलोसिटी. बी द फेज वेलोसिटी इज ग्रेटर देन द वेलोसिटी ऑफ द लाइट इन फ्री स्पेस. ऑप्शन सी बोथ एंड ऑप्शन डी नन. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी यानी बोथ. तो ए एंड बी, द फेज वेलोसिटी इज ग्रेटर देन द ग्रुप वेलोसिटी एंड द फेज वेलोसिटी इज ऑल्सो ग्रेटर देन द वेलोसिटी ऑफ द लाइट इन फ्री स्पेस. तो यानी जो फेज वेलोसिटी होती है ये इन दोनों से ज़्यादा होती है. तो इसका सही आंसर है ये ऑप्शन सी बोथ. क्वेश्चन नंबर 4, द मोड्स ऑफ propagation supported by a rectangular waveguide is A TM mode, TEM mode and TE mode. Option B TM mode, TE mode. Option C TEM mode, TE mode and option D TM mode and TEM mode. यानी जो हमारी रेक्टेंगुलर वेवगाइड होती है इसके अंदर कौन कौन से मोड्स प्रोपोगेट हो सकते हैं ये पूछा जा रहा है इस क्वेश्चन में. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी. रेक्टेंगुलर वेवगाइड में TM और TEM ये दोनों मोड्स पॉसिबल हैं, ये दोनों मोड्स प्रोपोगेट होते हैं. क्वेश्चन नंबर 5, द कट ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ अ वेवगाइड डिपेंड्स ऑन. ऑप्शन ए dimensions of the waveguide. Option B wave mode. Option C the dielectric property of the medium in the waveguide and option D all. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी. जो कट ऑफ फ्रीक्वेंसी है वेवगाइड की ये इन सारे पैरामीटर्स पे डिपेंड करती है. डायमेंशन ऑफ वेवगाइड, वेव मोड, डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी ऑफ मीडियम. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी. क्वेश्चन नंबर 6, द रेक्टेंगुलर वेवगाइड इन द मोड सबस्क्रिप्ट M and N इंडिकेट्स. जो हम लोग लिखते हैं मोड TEMN या TMMN, ये M और N क्या है ये पूछा जा रहा है. ऑप्शन ए नंबर ऑफ हाफ वेव पैटर्न्स. ऑप्शन बी नंबर ऑफ फुल वेव पैटर्न्स. ऑप्शन सी नंबर ऑफ जीरोज ऑफ द फील्ड एंड ऑप्शन डी नन. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए. M और N जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं नंबर ऑफ हाफ वेव पैटर्न्स. यानी आपकी A और B जो वॉल्स होती हैं उस पर जितने हाफ वेव्स होती हैं वो ए इनसे रिप्रेजेंट की जाती है M और N से. क्वेश्चन नंबर 7, द डोमिनेंट TE मोड इन रेक्टेंगुलर वेवगाइड इज. ऑप्शन ए TE01, B TE11, C TE20 एंड D TE10. तो इसका सही आंसर है डोमिनेंट मोड रेक्टेंगुलर वेवगाइड में होता है TE10. ये फिक्स है, डोमिनेंट मोड यही होगा. क्वेश्चन नंबर 8, a hollow rectangular waveguide cannot propagate TEM waves because. ये जो रेक्टेंगुलर वेवगाइड है इसमें हमारा TEM मोड का प्रोपोगेशन पॉसिबल नहीं है. क्यों? इसका रीज़न क्या है? ए ऑफ द लॉसेस कॉसेस. बी ऑफ द एग्जिस्टेंस ऑफ ओनली वन कंडक्टर. सी इट इज़ डिपेंडेंट ऑन द टाइप ऑफ मटीरियल यूज्ड एंड डी नन. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बिकॉज ऑफ एग्जिस्टेंस ऑफ ओनली वन कंडक्टर. जो हमारी रेक्टेंगुलर वेवगाइड होती है ये सिंगल कंडक्टर से बनी होती है, इसीलिए TEM मोड यहाँ प्रोपोगेट होना पॉसिबल नहीं है. क्वेश्चन नंबर 9, द वेव इम्पीडेंस ऑफ रेक्टेंगुलर वेवगाइड इन TE मोड कैन बी गिवन बाय. तो ये हमारे फॉर्मूले हैं, ये फॉर्मूले आप लोग याद रखिएगा, इसलिए ये मैंने ऑप्शन में डाले हैं यहाँ पे. ऑप्शन ए
ईटा अपॉन अंडर रूट 1 माइनस एफ सी अपॉन एफ का होल स्क्वायर, बी ईटा अंडर रूट 1 माइनस एफ सी अपॉन एफ का होल स्क्वायर, बी सी बोथ, डी नन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। ये याद रखिएगा, ये है रेक्टेंगुलर वेवगाइड का टीई मोड में वेव इम्पीडेंस। इसी तरीके से टीएम मोड में वेव इम्पीडेंस क्या होता है, सेम ऑप्शंस हैं, बस हमारा फॉर्मूला चेंज हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10, तो क्वेश्चन नंबर 10 का सही आंसर है ऑप्शन बी, दैट इज ईटा इंटू 1 अंडर रूट 1 माइनस एफ सी अपॉन एफ का होल स्क्वायर। तो टीई मोड और टीएम मोड दोनों में डिफरेंस क्या है, टीई मोड में ये अंडर रूट 1 माइनस से डिवाइड होता है और यहाँ पे मल्टीप्लाई होता है। फॉर्मूले याद रखिएगा टीई मोड और टीएम मोड के लिए। क्वेश्चन नंबर 11, द कट ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ रेक्टेंगुलर वेवगाइड इन टीई मोड इज गिवन बाय ए एफ सी इक्वल्स टू 1/2 अंडर रूट म्यू एप्सिलॉन मल्टीप्लाइड बाय अंडर रूट एम स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर प्लस एन स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर। ऑप्शन बी ये है आपका 2 अंडर रूट एम अपॉन ए का होल स्क्वायर प्लस एन बाय बी का होल स्क्वायर, सी बोथ, डी नन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। ये फॉर्मूला है आपका, इसे याद रखिएगा ऑप्शन ए में। ये कट ऑफ फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है रेक्टेंगुलर वेवगाइड के लिए इन टीई मोड। एंड द सेम क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 12, द कट ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ रेक्टेंगुलर वेवगाइड इन टीएम मोड। तो ये देखिए आप, इसका भी सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। तो हमारा टीई मोड और टीएम मोड के लिए कट ऑफ फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला सेम है, यानी मोड चेंज होने से कट ऑफ फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला चेंज नहीं होगा। याद रखिएगा ये आप लोग, वेव इम्पीडेंस का फॉर्मूला चेंज हो गया था। क्वेश्चन नंबर 13, द गाइड वेवलेंथ ऑफ रेक्टेंगुलर वेवगाइड्स इज गिवन बाय आंसर ए लैम्डा जी इक्वल टू लैम्डा अपॉन अंडर रूट 1 माइनस एफ सी अपॉन एफ का होल स्क्वायर। ऑप्शन बी 2 अपॉन अंडर रूट एम बाय ए का होल स्क्वायर माइनस एन बाय बी का होल स्क्वायर। ऑप्शन सी बोथ एंड ऑप्शन डी नन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। तो जो गाइड वेवलेंथ है ये दी जाती, इसका फॉर्मूला होता है लैम्डा जी इक्वल टू लैम्डा अपॉन अंडर रूट 1 माइनस एफ सी बाय एफ का होल स्क्वायर। अब कट ऑफ फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला हम लोग देख चुके हैं, ये कट ऑफ वेवलेंथ पूछा जा रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन नंबर 14, द कट ऑफ वेवलेंथ ऑफ रेक्टेंगुलर वेवगाइड इज गिवन बाय ऑप्शन ए 2 अपॉन अंडर रूट एम बाय ए का होल स्क्वायर माइनस एन बाय बी का होल स्क्वायर, बी 2 अपॉन एम बाय ए का होल स्क्वायर माइनस एन बाय बी का होल स्क्वायर। ऑप्शन सी बोथ एंड ऑप्शन डी नन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए। ये यहाँ पे लेकिन एक करेक्शन है, यहाँ पे प्लस होगा, ठीक है। ऑप्शन ए 2 अपॉन अंडर रूट एम बाय ए का होल स्क्वायर प्लस एन बाय बी का होल स्क्वायर, ये इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर 15, इन अ रेक्टेंगुलर वेवगाइड फॉर डोमिनेंट मोड द कट ऑफ वेवलेंथ इज गिवन बाय ए इक्वल टू 2a b ए है 2b b 2a c a एंड d b। तो इसका सही आंसर है बी। जो हमारा रेक्टेंगुलर वेवगाइड में डोमिनेंट मोड का फॉर्मूला होता है, तो कट ऑफ वेवलेंथ होती है हमारी लैम्डा सी इक्वल टू 2 इंटू ए। तो ए हमारी जो डायमेंशन होती है, इसकी अगर आप वैल्यू पुट कर दें और 2 से मल्टीप्लाई कर दें तो कट ऑफ वेवलेंथ का फॉर्मूला आ जाता है। तो लैम्डा जी इक्वल टू 2a होगा आपका कट ऑफ वेवलेंथ रेक्टेंगुलर वेवगाइड में डोमिनेंट मोड के लिए। क्वेश्चन नंबर 16, waveguides are used mainly for microwave signals because a they depends on straight line propagation which applies to microwaves only, b losses would be too heavy at lower frequencies, c there are no generators powerful enough to excite them at lower frequencies, d they would be too bulky at lower frequencies। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, दे वुड बी टू बल्की एट लोअर फ्रीक्वेंसीज, यानी अगर फ्रीक्वेंसी कम होगी तो इनका साइज बड़ा होगा, ये बल्की होंगी साइज में। तो इसीलिए हमारा ये आंसर है कि ये माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसीज पे यूज़ की जाती हैं, लोअर फ्रीक्वेंसीज पे नहीं। क्वेश्चन नंबर 17, द डोमिनेंट मोड इन सर्कुलर वेवगाइड इज ए TE01, बी TE11, सी TE10, डी TE21। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, सर्कुलर वेवगाइड में डोमिनेंट मोड होता है TE11। क्वेश्चन नंबर 18, नॉन एग्जिस्टेंस मोड इन सर्कुलर वेवगाइड्स आर ऑप्शन बी TE00। TE00 मोड जो है वो सर्कुलर वेवगाइड में पॉसिबल नहीं है, प्रोपोगेट नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 19, द फिनोमिनन एम्प्लॉयड इन द वेवगाइड ऑपरेशन इज रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन एंड एब्जॉर्प्शन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन फिनोमिना है। इसी के थ्रू हमारी जो वेवगाइड है इसके अंदर सिग्नल प्रोपोगेट होता है। क्वेश्चन नंबर 20, द डोमिनेंट मोड इन वेवगाइड इज द मोड विच हैज़ हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी, हाईएस्ट वेवलेंथ, लोएस्ट फेज कांस्टेंट, हाईएस्ट अटेन्युएशन। सही आंसर है ऑप्शन बी, हाईएस्ट वेवलेंथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, वेवगाइड्स आर यूज्ड फॉर ट्रांसफरिंग बोथ पावर एंड कम्युनिकेशन सिग्नल, ट्रू, फॉल्स, कैन बी ट्रू और फॉल्स और नन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, ट्रू। जो यानी हमारी ये वेवगाइड्स हैं, ये पावर और कम्युनिकेशन सिग्नल दोनों को ही ट्रांसफर करती हैं वेवगाइड्स। क्वेश्चन नंबर 22, द कट ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ अ वेवगाइड टू ऑपरेट इज 3 मेगाहर्ट्ज, 6 मेगाहर्ट्ज, 3 गीगाहर्ट्ज एंड 6 गीगाहर्ट्ज। यानी वो फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होगी जहाँ से हम लोग वेवगाइड को यूज़ कर सकते हैं। तो इसका ऑप्शन है डी, गीगाहर्ट्ज की रेंज होती है माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसीज की। तो 6 गीगाहर्ट्ज की रेंज से हमारी जो ये वेवगाइड्स हैं ये ऑपरेट करना स्टार्ट करती हैं। इतनी फ्रीक्वेंसी ज़रूर होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 23, एग्जाम्पल ऑफ एन ऑप्टिकल वेवगाइड इज माइक्रोवेव ओवन, ऑप्टिकल फाइबर, रडार, पैराबोलिक डिश। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर जो है वो ऑप्टिकल वेवगाइड का एक एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर 24, वेव्स प्रोपोगेट इन ऑल डायरेक्शंस इन ओपन स्पेस एज स्फेरिकल वेव्स, ट्रू, फॉल्स, कैन बी ट्रू और फॉल्स, नन। सही उत्तर है ट्रू। तो वेव जो प्रोपोगेट होती है ये सारे डायरेक्शन में 3 डायमेंशनल में, जैसे आपका स्फेयर होता है, स्फेरिकल फॉर्म में प्रोपोगेट होती हैं। क्वेश्चन नंबर 25, theoretically the number of modes that can exist in cylindrical waveguide are 0, 1, 2 और infinite. The correct answer is D. Cylindrical waveguide में infinite number of modes possible हैं। Question number 26, an air-filled rectangular waveguide has dimension of 6 × 4 cm. Its cutoff frequency for TE10 mode is, फॉर्मूला में रख के आप निकालिएगा, हमने कट ऑफ फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला पता है तो उसी से निकालिएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा। सही आंसर है इसका 2.5 गीगाहर्ट्ज, ऑप्शन ए। लैम्डा सी इक्वल्स टू क्या था हमारा, लैम्डा जी इक्वल्स टू 2a था, उससे लैम्डा जी निकाल लीजिए, फिर उससे आप फ्रीक्वेंसी निकाल लीजिए, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27, द वेवगाइड इज एम्प्लॉयड इन द ट्रांसमिशन लाइन्स व्हेन ऑपरेटेड एट द रेंज ऑफ हर्ट्ज, किलोहर्ट्ज, मेगाहर्ट्ज और गीगाहर्ट्ज। तो सही आंसर है ऑप्शन डी, वेवगाइड जो है वो जब गीगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसीज पे हम लोग वर्क करते हैं तो वहाँ ट्रांसमिशन लाइंस नहीं यूज़ की जा सकती, वहाँ पे हम लोग वेवगाइड्स यूज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, द वेवगाइड कैन बी कंसीडर्ड एज हाई पास फिल्टर, लो पास फिल्टर, बैंड पास फिल्टर और नन। हाई पास फिल्टर इज द करेक्ट आंसर। वेवगाइड्स को हाई पास फिल्टर की तरह यूज़ किया जा सकता है। एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी रेंज होती है, इससे ऊपर की फ्रीक्वेंसीज को ही वेवगाइड पास करती है, इसीलिए इसको हम हाई पास फिल्टर की तरह यूज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, in rectangular waveguide the dimensions A and B represents broad wall dimensions, broad wall and side wall dimensions, side wall and broad wall dimensions, side wall dimensions. तो सही आंसर है ऑप्शन बी, broad wall and side wall dimension, that is A and B. Question number 30, in a waveguide always which condition holds good? Phase velocity equals to C, phase velocity greater than C, phase velocity lesser than C और group velocity equals to C. तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, फेज वेलोसिटी इज ग्रेटर देन सी। यानी सी आपकी लाइट की स्पीड है, लाइट की स्पीड होती है तो वेवगाइड्स में फेज वेलोसिटी हमेशा ग्रेटर देन लाइट की स्पीड से ज़्यादा होगी, इज ग्रेटर देन सी। तो इस तरीके से ये हमने यूनिट 2 वेवगाइड्स के क्वेश्चंस डिस्कस किए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं ये हमारे। अब यहाँ पे हम लोग ये यूनिट समाप्त करते हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट यूनिट के लिए मिलेंगे अगले लेक्चर में। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप लोग लास्ट टाइम पे पढ़ लेंगे तो आपको बहुत ढेर सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करने के लिए एग्जाम में मिल जाएंगे इसमें से। थैंक यू।